पैसे दे तो नहीं तबीयत खराब हो रही क्या हो गया? बुखार आ रहा खांसी हो रही है तो ले दवाई लीजिए। ये 20 या 50 और दे तो खांसी के टाइम भी लाऊंगा दवाई खांसी भी हो रही है, पहले सिरप लीजिए। तो अच्छे से डॉक्टर को दिखा दिए? हाँ लेकिन एक सेकंड। हाँ जी मैं वो दे रही हूँ अबे साले अब हो ना खांसी का जुगाड़ है